क्या हुआ सांची? अचानक से गाड़ी से बाहर निकलती ऐसे गर्मी लगी। गर्मी लगी? कैसे गर्मी लगी? फिर से बताना। ऐसे गर्मी लगी। लगी। जो तेरे लिए सरप्राइज है, क्या तू उसके लिए रेडी है? रेडी है? आ जा फिर। अरे आ ना, आ चल, आगे चल, आगे चल। सो गाइज अभी सांची को उसका सरप्राइज देने का टाइम आ चुका है। चलो चलो आगे चलो यार। गाड़ी में क्या देख रही है? गाड़ी में कुछ भी नहीं है, गाड़ी में कुछ भी नहीं है। फिर इधर रोड पे क्या है? देखना है? तू तैयार है? पक्का? तो गाइस क्या बोलता हूँ, दिखा दिया जाए, सुना दिया जाए कि क्या सीन है? चलो ठीक है।